Assalamu alaikum students, how are you? So we were discussing exercise 10b from book D3. We will be continuing that. So in question number 7, the diagram is of sector It's like this. This is O A D B C. And they have shaded this region. And they are saying that this is M angle, this radius is capital R, this radius is small r, and they have given us the values in part 1. They are saying small r is 10, capital R is 20, and M is 45. So for perimeter, when we talk about perimeter, so the perimeter here should be AD plus DC plus CB plus BA. ये हमारा perimeter होना चाहिए. So perimeter of the shaded region means the boundaries covered by the shaded region. So the boundaries should be this, and this. So this boundary is basically perimeter of the shaded region. So AD and BC both are equals to capital R minus a small r. So 20 minus 10 is basically 10. AB is basically the arc length. So it should be theta upon 360 multiplied by 2 pi r. So it becomes 45 upon 360 multiplied by 2 pi r. R is 10. So answer is 7.85. Now looking for DC. DC should be theta upon 360 degree multiplied by 2 pi r. Now r should be used the capital one because we are talking about the larger arc length. So it should be 45 upon 360 multiplied by 2 pi r. R is 20. So it's 15.71. So now perimeter becomes AD, that is 10, plus DC, that is 15.71, plus that plus CB or BC, both are same, that is 10, plus AB, that is 7.85.
So the perimeter should be 10 plus 15.71 plus 10 plus 7.85. So it should be 43.56. Any issue in that? Now they are asking for area. So area is basically sector OCD minus sector OAB or OBA. Are you getting this point? So we have a larger sector OCD or ODC, then we will be subtracting the smaller sector from it. So we may get the area of the shaded region. So sector OCD means theta upon 360 degree multiplied by pi r square minus theta upon 360 degree multiplied by pi r square. You may take common theta upon 360 degree into pi. So the remains will be r square minus r square. So you may find out the value of the area of the shaded region by just putting the values. Got it? Any problem in that? Answer is 117.8. Okay, moving forward. So we have question number 8. In question number 8, they have made a circle. The area of the shaded sector POQ is 5 upon 18 of the whole sector. They are saying that area of sector POQ is equals to 5 upon 18 of area of circle. So we know about area of sector theta upon 360 degree multiplied by pi r square, and 5 by 18 into area of circle, which is also pi r square. So pi r square is cancelled. So theta should be 5 upon 18 multiplied by 360, and theta is basically, I think, 120. Let me calculate. 100. So they are asking for the theta in it. Given that the area of the shaded sector, now they are saying that area of sector is 385 centimeter square, and now they are asking for the diameter. I think very easy question. You must try it yourself. So R हमारे पास आया होगा 21 और diameter आया होगा हमारे पास 42. So looking at question number 9. In question number 9, they are asking कि भाई, during an art lesson, students are required to make a shape in the form of sector of circle of radius. So radius is given 12 centimeter. The perimeter is 38. Find the area. So we know that the perimeter is basically 2r plus arc length. So 38 is equals to twice of 12. Arc length, we can denote it by S. So S equals to 14 centimeter, I think.
and we know the formula for arc length. So arc length is basically theta by 360 multiplied by 2 pi r. So arc length is 14, theta is unknown, this is 22 upon 7, while r is 12. So theta should be 14 multiplied by 360 multiplied by 7 divided by 2 into 22 into 12. So we will be getting theta from here. So theta आया हमारे पास 66.82. Now they are asking for area. So we know the formula for area is theta by 360 multiplied by pi r square. Is there any confusion in this question? Answer is 83.94. Moving on to question number 10. Question number 10, they are saying कि भाई एक सर्कल है, फिर उसके साथ एक और सर्कल है, और जनाब ये है एक अदद स्ट्रेट लाइन, एंड they are talking about this region. Okay. अब क्वेश्चन में ये जो पॉइंट है कि ए पॉइंट है, ये जो पॉइंट है ये बी पॉइंट है, ये जो पॉइंट है पी पॉइंट है, और ये जो पॉइंट है ये क्यू पॉइंट है. सवाल जरा सही तरीके से समझ लीजिएगा जनाब. यहां से उन्होंने परपेंडिकुलर गिराया, यहां से उन्होंने परपेंडिकुलर गिराया, उन्होंने बताया कि ये जो है वो 7 है और ये जो है वो 11 है, और उन्होंने इसको जोड़ दिया. तो जनाब अगर मैं पी क्यू के पैरेलल एक अदद लाइन बना लूं, तो यहां पर मैंने एक पॉइंट सपोज कर लिया सी, तो मैं कह सकता हूं कि ए सी जो है वो ए पी माइनस पी सी है, और फिर मैं उसको ये कह सकता हूँ कि ए पी माइनस बी क्यू है. ए पी की वैल्यू 11 है, बी क्यू की वैल्यू 7 है, तो ए सी की वैल्यू 4 आ गई. जनाब जब ये पैरेलल लाइन बनेगी तो ऑब्वियस सी बात है ये परपेंडिकुलर होगा. तो अब मैं ट्राइंगल कंसिडर करूंगा ए सी बी
इज अ राइट ट्रायंगल। ठीक है जनाब, तो अगर ये राइट ट्रायंगल है तो इसमें जो ए बी है वो बेसिकली हाइपोटेन्यूज है, और ये बेसिकली ए बी जो है बराबर होगा 11 + 7 = 18, क्योंकि ए बी जो है वो बेसिकली किसके बराबर है, वो बराबर है ए आर प्लस आर बी के। तो ए आर रेडियस है उसका तो 11 हो गया, आर बी उसका रेडियस है तो 7 हो गया, तो टोटल हो गया 18। तो इधर हाइपोटेन्यूज तो है मेरे पास, और मेरे पास एंगल जो है वो ये वाला मांग रहे हैं, वो पी ए बी। सो एंगल पी ए बी को मैं एंगल सी ए बी भी कह सकता हूँ, और इस एंगल के हिसाब से जो ऑपोजिट बनेगा, सॉरी एडजेसेंट बनेगा, वो बनेगा ए सी, जो कि 4 के बराबर है। तो क्योंकि राइट ट्रायंगल है और बात हो रही है एडजेसेंट और हाइपोटेन्यूज की, सो वी विल बी यूजिंग कॉस सी ए। तो जनाब ये हो जाएगा एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो एडजेसेंट कितना भाई हमारे पास 4 है, हाइपोटेन्यूज हमारे पास 18 है, तो सी ए बी निकालें या पी ए बी निकालें, ये आएगा जनाब कॉस इनवर्स 4/18 करके। सो कॉस इनवर्स 4/18 किया मैंने, तो जनाब ये आ जाएगा 77.2 डिग्री, जो के अप्रॉक्स है और उन्होंने हमसे मांगा था। अब वो हमसे मांग रहे हैं शेडेड रीजन का एरिया। तो अगर हम बात करें एरिया ऑफ शेडेड रीजन की, सो बेसिकली ये एक अदद जो हमारे पास फिगर है वो है ए बी पी क्यू, उसमें से माइनस करना पड़ेगा सेक्टर को, और ए बी पी क्यू भी अगर आपको मैं प्रिसाइजली बताऊं तो ये ट्रेपेजियम, तो ट्रेपेजियम ए बी पी क्यू माइनस करना पड़ेगा आपको इसमें से सेक्टर। सेक्टर जनाब कौन सा, ए पी आर, और आपको एक और सेक्टर माइनस करना पड़ेगा जो कि है जनाब आर बी क्यू। तो जनाब ट्रेपेजियम का एरिया कैसे आता है, ट्रेपेजियम ए बी पी क्यू, ट्रेपेजियम का एरिया आता है जनाब हाफ हाइट, जो कि होती है पैरेलल साइड्स के दरमियान का डिस्टेंस, सो दिस शुड बी हाइट, सो हाफ पी क्यू इंटू साइड वन प्लस साइड टू। तो साइड वन साइड टू पैरेलल होती है, तो साइड वन है ए पी और साइड टू है बी क्यू। अब इशू ये है यहाँ पर पी क्यू नहीं पता, तो आप क्या करेंगे, पी क्यू का स्क्वायर बेसिकली पी क्यू और बी सी बराबर है, तो आप बी सी का स्क्वायर प्लस ए सी का स्क्वायर इज इक्वल्स टू देखेंगे तो ये ए बी के स्क्वायर के बराबर है, पाइथागोरस थ्योरम। तो यहाँ से आप बी सी निकाल लेंगे, जो बी सी है वही पी क्यू। जब आएंगे आप सेक्टर ए पी आर पे, ये हो जाएगा जनाब थीटा अपॉन 360 डिग्री मल्टीप्लाई बाय पाई आर स्क्वायर, जो आर है वो यूज किया जाएगा 11,
यहाँ से हम आंसर निकाल लेंगे। लेकिन जब हम आते हैं सेक्टर बी क्यू आर पे या आर बी क्यू पे, तो वहां इशू ये है कि हमें जो एंगल चाहिए वो ये वाला चाहिए। तब जो ये वाला एंगल है वो बेसिकली क्या है, वो 90 में प्लस हो रहा है एबीसी, और जनाब एबीसी प्लस एसीबी प्लस बीएसी बराबर है 180 के। यहां से पहले मैं एबीसी निकालूंगा, तो आर बी क्यू का जो एंगल है वो आएगा 90 प्लस एबीसी करके। आर बी क्यू का जो एंगल है वो आएगा 90 प्लस एबीसी करके, और एबीसी निकालने के लिए मैं यूज करूंगा एबीसी प्लस एसीबी प्लस बीएसी इज इक्वल टू 180। जनाब यहाँ पर जो एंगल रखा जाएगा वो रखा जाएगा आर बी क्यू अपॉन 180 डिग्री मल्टीप्लाई बाय पाई आर स्क्वायर, और आर जो है यहाँ पर 7 है। तो ये है जनाब सवाल हमारा, जो कि इस तरीके का सवाल होगा। और तीनों वैल्यूज निकालने के बाद यहाँ से, यहाँ से और यहाँ से वैल्यू निकालने के बाद इसके अंदर पुट की जाएगी। बात समझ में आ गई जनाब?